केते भयावह अग्निकांड घटी मु कैमेरा पर्सन सुभाष को कहि देखापी ये हूँ गोटे बैटेरी गाड़ी ताहा जली जाइए आउ गोटे होंडा एक्टिवा गाड़ी से दुईटी संपूर्ण जली जाइए या सहित ये कार अवस्था टी आप देखु जे कार टी किपरि भावे जली पड़ी छारखार हो जाइए एते भयंकर थिला ये अग्निकांड एवं कहीं अग्निकांड घटिला ताहा तो वर्तमान सुधा जना पड़ी नहीं पूरा कार टी देखु संपूर्ण भावे जली पड़ी छारखार हो जाइए ये ग्यारेज रे गाड़ी टी रही ग्यारेज रे दुईटी मुझे देखौली बैटेरी गाड़ी और आ गोटे होंडा एक्टिवा गाड़ी रही निआर भयावहता एते थिला जे छात फाटी जाइए आप देखु छात संपूर्ण भाव फाटी जाइए ये घर जो रही 2 स्टोरेड बिल्डिंग रही सेठी पूरा घर अनेक जगह कांथर क्राक आसी घर आसबाबपत्र जली जाइए आम सहित जड़े प्रत्यक्षदर्शी अच्छा गतकाली जिते निआ लगी से लिभेवा चेष्टा करते आज्ञा घटना कौन है केते घटिला राति पाखापाखि केतेटा निआ केमती लगिला बोली जना पड़ा कि ना नाई ना आज्ञा प्राय घंटा 2टा 2:30 राति हम आम शोला आम जस्ट नेबर सामने रोचु शोला बेले आमको जस्ट गोटे बाण फुटला बम फुटला भाया ढोडा शब्द सब शुभिला आज्ञा आम आसिक देखिलु तो निआ निआ हु हु होकर निआ जलुची आम बुद्धि पशा एक्चुअली कौन पे निआ जलुची आम फायर ब्रिगेड को फोन कलु से डाकिलु थाना को गलु थाना जाकि कहीकि आसिलु तापर ये पानी बाल्टी आणिकी 100 बाल्टी खंडे पानी 3-4 दिन मिसिक लिभे चेष्टा कलु कि निआ एत जोर से था जे से अधा बेसी भी लिभिला नहीं फायर ब्रिगेड आसी पहुँचला ठीक समय सी आसिक निआ को आयत्त कले रेस्क्यू कले ऊपर जो पिला थे 3-4 छुआ थे आउ 2-3 जन लोक भी थे रेस्क्यू कले कबाट भांगिकी ऊपर सीढ़ी पकईकी तापर जाकि फायर ब्रिगेड आसी हेल्प रे पुलिस भ्यान आसला नहीं अश्विनी एडमिशन कर इंजर्ड होती जड़े पुओ जड़े झील पुओटा टिके कम होती पुओर टिके बेसी होती कहीं आम देखिलु हाथ गोड़ प्राय पड़ जाइए बहुत समय तेणुक एडमिशन होती कौन ये कहीपर आम गाड़ी गुड़ा पूरा जली जाइए आम भावुँ बोधे चार्जिंग पाइके कि कौन पाइके सर्ट सर्किट में सेटा आम कहीपरूनी किंतु आप देखुं तो गाड़ी पूरा टोटाली 2टा स्कूटी गोटे 800 मारुति पूरा लिभि जाइए देखो गोटे सन्देह उपजी जेहेतु ये बैटेरी गाड़ी थिला हुए तो बैटेरी गाड़ी प्रथमे जलिकी अन्य गाड़ी को निआ धरी थाई पारे कार को निआ धरी थाई पारे एक कथा सन्देह करा जाउची किंतु वर्तमान सुधा स्पष्ट जना पड़िनी देखुवे कार जिते निआ लगे ब्रस्ट जो टायर गुड़िक ब्रस्ट होकर बाहर पड़ी देखो ये बिल्डिंग ओनर जी रोते से माने जदियो सुरक्षित अच्छा बिल्डिंग रे 2 जन टेनांट थिले बा 2 जन भड़ाटिया रोते से माने 2 जन गुरुतर होती 2 जन युवक गोटे जड़े गोटे घरे रोते आउ जड़े युवती गोटे घरे रोते 2 जन भड़ाटिया एवं जनक घर जाजपुर जनक घर ढेंकानाल ताको परिवार लोक अवगत होती से आसी उभय अवस्था जहाँ मुझे जे गुरुतर अच्छी से कटक एक घरोई हस्पिटाल सीडीए जो घरोई हस्पिटाल अच्छी सेठारे से अच्छा मु आउ टिके दृश्य देखा चाहिए देखिए किते भयंकर अग्निकांड घटी जितेबाला ग्यारेज रु निआ लगिला पूरा 2 महला पर्यंत निआटी व्यापी थिला जेहेतु ये जो घर मालिक जो रही से कौशल क्रमे सी खसी आसी घर बाहरी जाइए जो भड़ाटिया रही सी कबाट जिते खोली हठात निआ धरी नहीं से गुरुतर आहत होते देखु घर जो फर्निचर गुड़िक रही सेगुड़िक संपूर्ण भाव जली पड़ी नष्ट हो जाइए छारकार हो जाइए फर्स्ट फ्लोर सेकेंड फ्लोर सबुगुड़िक जलिकी नष्ट हो जाइए पूरा घर एकदम निआ लगी देखु गोटे पर गोटे फ्लोर किपरि जली पड़ी जाइए संपूर्ण नष्ट हो जाइए जहाँ मुझे जे सौभाग्यवशत जे जदियो घर किसी सदस्य को रेस्क्यू करा फायर टीम ठीक टाइम रे पहुँची से रेस्क्यू करा किसी शिशु थिले से रेस्क्यू होती ये घर दृश्य आप देखु कि भाव में जिनपतर छारखार हो पड़ी जो भड़ाटिया यही घरे रोते से जीवन बचाइबा जो कबाटी खोली से ही निआ धरी नहीं जो जिनपतर रही संपूर्ण भाव जली पड़ी छारखार हो जाइए देखु ये घर ये डोर किपरि पूरा तरली जाइए प्लास्टिक डोर लगी यह पूरा तरली जाइए निआ भयंकर लगी घर कांथ फाटी जाइए घर सबू रूम को निआटी व्यापी निआ व्यापीबा परे समस्ते किपरि प्राण विकल घर बाहर से चेष्टा करथिले
এবং 2 জଣକୁ ଉଦ୍ଧାର ଯେଉଁ କରାଯାଇଛି ସେମାନେ ଗୁରୁତର ଅଛନ୍ତି ଯାହା ବର୍ତ୍ତମାନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସୂଚନା ରହିଛି। ଦେଖନ୍ତୁ ଓନରଙ୍କ ସହିତ ଆମେ ଫୋନ୍ ଯୋଗେ ଯୋଗାଯୋଗ କରିଥିଲୁ, ସେ ବର୍ତ୍ତମାନ ମଧ୍ୟ ହସ୍ପିଟାଲରେ ଅଛନ୍ତି, ସେ ମଧ୍ୟ ଇନଜୋର୍ଡ ହେଇଛନ୍ତି, ଯଦିଓ ତାଙ୍କର ସାମାନ୍ୟ ସେ ଆହତ ହୋଇଛନ୍ତି, ସେ କିନ୍ତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ମଧ୍ୟ ମେଡ଼ିକାଲରେ ଚିକିତ୍ସିତ ହେଉଛନ୍ତି ଏବଂ ପ୍ରକୃତ କାରଣ କ'ଣ ତାହା ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା ଜଣାପଡ଼ି ନାହିଁ। ହୁଏତ ଅଗ୍ନିଶମ ବିଭାଗ ପକ୍ଷରୁ ଯେତେବେଳେ ଇନକ୍ୱାରି କରାଯିବ ଜଣାପଡ଼ିବ ଯେ ପ୍ରକୃତ କାରଣ କ'ଣ, କାହିଁକି ଏତେ ବଡ଼ ଅଗ୍ନିକାଣ୍ଡ ଘଟିଲା। ଯେହେତୁ ସେଠି ବ୍ୟାଟେରୀ ଗାଡ଼ିଟି ଥିଲା ତାହା ହିଁ ସନ୍ଦେହ ବଢ଼ଉଛି, ହୁଏତ ବ୍ୟାଟେରୀ ଗାଡ଼ିରେ ହିଁ ପ୍ରଥମେ ନିଆଁ ଲାଗିଲା ଏବଂ ନିଆଁ ଲାଗିବା ପରେ এইভাবে ঘটনা ঘটিছি বলে সমস্তে সন্দেহ করছেন। এবং দেখুন সবু জিনিসপত্র ছারখার হয়ে যাই জলিকি, যে নিয়ার ভয়াবহতা এতে অধিক লা এবং গ্রাউন্ড ফ্লোরু বা যে গ্যারেজ লা গ্যারেজ রু পুরা 2 মহলা উপর পর্যন্ত আসি যাই নিয়া।